इसके लिए भी एंटीबायोटिक्स की जरूरत बिल्कुल नहीं। ऐसा आयुर्वेदिक उपाय है जिससे आपका रेशा, जुकाम, माथे का दर्द सब गायब हो जाएगा सिर्फ 2 डोजेस में। आपको चाहिए मक पीपल। आयुर्वेद में मक पीपल का बहुत महत्व है। छोटी सी काली मिर्च का टुकड़ा और हमने लिया है यहाँ सौंठ का पाउडर। इन तीनों को कूट पीस कर हम इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच शहद और ये रेडी है आपका कफ का नुस्खा। इसको दिन में 2 बार कंज्यूम करना है, एक बार सुबह, एक बार शाम, और लगातार 3 से 4 दिन कीजिए। आप देखेंगे सिर्फ 2 ही डोजेस में आपको बहुत आराम मिलने वाला है। बच्चे भी ले सकते हैं और इसकी आदत आपको ना सिर्फ इस जुकाम से ही निजात दिलाएगी, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगी एंड इसका रेगुलर यूज आपका मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट करता है। थैंक यू।